الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم ارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین ثم آمین. اللہ سبحانہ تعالی ہمارا رحمان، ہمارا رحیم، ہمارا رب، ہمارا پالنہار رب. قرآن میں فرماتا ہے وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ، تم جو مانگتے ہو میں تمہیں دیتا ہوں. وَإِن تُعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو گے، شمار کرنا چاہو گے تو تم گن نہیں سکتے. بتائیں گن سکتے نہیں. اور کیا رب ہر منہ کی مانگی ہوئی چیز مجھے اور آپ کو نواز رہے نا؟ وہ رب جو مانگتے ہیں وہ دیتا ہے، اور جو نہیں مانگتے وہ بھی دیتا ہے. جو جانتے ہیں وہ بھی دیا ہے، اور جو نہیں جانتے وہ بھی اونڈیلتا چلا جاتا ہے. اتنی لاکھوں کروڑوں نعمتوں کے اندر اس رب کی سب سے بڑی نعمت، نعمت عظمیٰ کیا؟ کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب، اپنے حبیب مصطفیٰ، مجتبیٰ، رحمت للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا دیا. یہ نعمت عظمیٰ ہے، یہ اس رب کی سب سے بڑی ہم پر نعمت اور اس کا سب سے بڑا انعام کہ اس نے ہمیں اس امت کا فرد بنا دیا جس کی سفارش محمد صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے، جس کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ ریز ہو کے جہنم سے نجات کی دعا کریں گے، جس کو وہ اپنے ہاتھوں سے حوض کوثر کا پانی پلائیں گے، جس میں سے 80 صفوں جنتیوں کی میں سے جس میں سے 60 صفیں ہوں گی، 2/3 جنتی جس امت میں سے ہوں گے، سب سے پہلے حساب جس امت کا ہوگا، جس امت میں سے 70,000 افراد جنت کے باب الیمین میں سے داخل ہوں گے. اللہ ہمیں ان میں سے بنا دے، اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل فرما دے، اللہ ہمیں حساب کا ڈر فکر عطا فرمائے. اللہم حاسبنا حساب یسیرا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونے کے اس انعام کے احساس کے ساتھ امتی ہونے کے لیے ایک لازم تقاضا یہ ہے کہ ہم ختم نبوت پر ایمان لائیں. یہ ایمان کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد لا نبی بعدی، آپ نے فرمایا میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، یہ اس نعمت کے بعد ہم پہ لازم ہے کہ ہم اس عقیدے کو اپنے ایمان کا ایک لازم حصہ بنائیں. اس کے بغیر ایمان مکمل نہیں. اور اس ختم نبوت کے عقیدے پر ایمان لانے کا ہی معاملہ ہے کہ ہم سب پھر یہ جانتے ہیں کہ اب جبریل امین نہیں اتریں گے، وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا، رسالت، نبوت، پیغمبری ختم ہو گئی. اب کوئی اللہ کا رسول اور پیغمبر تو یا ایھا الناس تک اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے نہیں آئے گا. کیا خیال ایسے ہے؟ عقیدہ ختم نبوت ہمارے لیے لازم ہے. تو جب ہم اس عقیدے پر ایمان لاتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، تو اس کی ایک آٹومیٹک تقاضا کیا ہے کہ یہ پھر ہم سب سوچیں اور یہ سمجھیں کہ اب کوئی نبی نہیں آئے گا جو یہ کام کرے گا. کیونکہ اللہ کا پیغام یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، اس رب کی عبادت کرو جو تمہارا خالق ہے، یہ پیغام تو الناس تک پہنچانا ہے. پہلے تو اللہ نبی بھیجتا تھا، رسول بھیجتا تھا، پیغمبر بھیجتا تھا، الہامی کتابیں بھیجتا تھا، جبریل امین وہی لے کر اترتے تھے، لیکن اب تو یہ سب کچھ نہیں ہوگا. تو جب یہ نہیں ہوگا تو یا ایھا الناس تک یہ یا ایھا الناس اعبدوا، اللہ کی بندگی اور عبادت اور مخلوق کو خالق سے جوڑنے کا کام پھر کون کرے گا؟ عقیدہ تو ہے کہ نبی نہیں آئے گا، تو یہ کام کون کرے گا؟
इस अकीदे का लाजिम तकाजा है कि हम इसकी फिक्र भी करें और इस सोच को अपने जहनों में शामिल भी करें कि अब ये काम कौन करेगा। ये काम करेंगे नबियों के नायब, नबियों के वारिस और नबियों के जानशीन। अल्लाह हमें और हमारे घराने वालों को उन खुश नसीबों में बना दे। नबियों के वारिस कौन होते हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वरासत, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला का वाक्य आता है ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद हजरत अबू हुरैरा मदीना में गली में जब चल के आए तो कुछ लोग वहां पे बैठे हुए थे और साथी जो थे वो आपस में गुफ्तगू कर रहे थे और हंस रहे थे और बातें बना रहे थे। तो हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने फरमाया, तुम यहाँ बैठ के बातें बना रहे हो दुनियादारी की, वहां मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वरासत तकसीम हो रही है। हमारे माँ बाप की विरासत तकसीम होती है तो क्या मुमकिन है कि कोई भाई बहन उस वक्त मौजूद ना हो? क्या ख्याल है बताएं? जब बाप की विरासत तकसीम होती है तो उस वक्त बेटे क्या बहुएं भी बड़े तमाम से आ जाती हैं। जरा देखें तो सही, मियाँ करता क्या है? हमारा हिस्सा कोई खा तो नहीं जाता? बाप की, माँ की, बेटों की, शौहरों की वसीयतों और वरासतों की तकसीम के मौके पर हम फिक्रमंद भी हैं और हाजिर भी हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वरासत है कुरान और हदीस की तालीमात। अल्लाह हमें समेटने की तौफीक अता फरमाए। तो नबियों के वारिस कुरान और हदीस के हामिल हैं, अल्लाह हमें उनमें बनाते हैं। अल्लाह हमें और हमारी जुरियत को और हमारी नस्लों को आलिम कुरान भी बनाए, हामिल कुरान भी बनाए और अल्लाह सबसे बढ़ के आमिले कुरान बनाए। अल्लाह सुभान व तआला का हम क़यामत के दिन तक भी शुक्र में, अपनी मौत के वक्त तक भी सजदे में पड़े रहे ना, तो अल्लाह सुभान व तआला ने हमें ये जो कुरान और हदीस का इल्म और फहम दिया ना, हम अपनी मौत के वक्त तक भी सजदे में पड़े रहे तो हम उसका शुक्र नहीं कर सकते। ये जो नेमत अल्लाह सुभान व तआला ने कुरान के मानी को समझने, कुरान की तफसीर को समझने, कुरान के पैगाम को समझने, उसके असूलों को समझने की ये जो फहम हमें दे दिया, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। ये अल्लाह सुभाना ताला के नेमत भी है और अमानत भी है। ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वरासत भी है। हक इसका अदा नहीं हो सकता। और आज हमारे बहुत ही मोहतरम, बहुत ही ईमान उन्होंने हम सब का ताज़ा भी किया और बहुत ही खूबसूरत पैगाम भी पहुंचाया और लुबे लुबाब जो उन्होंने आखिर में बात किया, अल्लाह का एहसान है कि मेरी बात वहीं से आगे चलेगी कि उन्होंने कहा कि अपने घरों को क्या बना दो, वस्कुर नफी बयूतिकुन्ना, अपने घरों को, अपने घरों को जिक्र की महफिलें बना लो, अपने माशरे के अंदर कुरान और हदीस की तालीमात की बारिश बरसा दो। ये आज के मसाइल का हल है, ये आज के मसाइल का हल है। और अल्लाह का एहसान है कि इस महफिल में अल्हम्दुलिल्लाह मैं कुरान लिटरेट लोगों से मुखातिब हूँ। अल्लाह का एहसान है, अल्लाह का एहसान है मैं कि कुरान पढ़े हुए लोगों से मुखातिब हूँ, इन बदलियों से मुखातिब हूँ, इन हवाओं से मुखातिब हूँ। अल्लाह हमें ये हवाएं और बदलियां बनाते। यहाँ पर मेरी एक एक प्यारी बेटी, मेरी एक एक मोअज्ज़िज़ बहन, मेरी एक एक मोअज्ज़िज़ माँ कुरान की दावत का जौक और शौक रखने वाली है। तो सारी मजलिसों के इख्तिताम पर मैं बहुत समराइज करके कुछ सिफात का, लाइक माइंडेड है, तबलीग और दावत हम सब की जिंदगी का मिशन है कि नहीं है? बताएं जी, सबका है। और दुआएं भी हैं कि अल्लाह मरते दम तक हमसे ये काम ले। ये तलब और ये तड़प और ये तमन्ना भी है कि अल्लाह हमारी जिंदगी का कोई एक दिन इस कुरान से दूरी और महरूमी का ना आए, कोई एक जिंदगी का महोसाल इसकी तबलीग और इसकी अशात से महरूम ना हो जाए। दिल में तड़प यही है कि आखिरी वक्त तक इस कुरान की तबलीग में मसरूफ और वहीं से अजल का वक्त आ जाए। क्या ख्याल, सबके दिल में तड़प है ना? तो बस आज कुछ एक पैगाम भी देना चाहती हूँ और मुहासबे का एक पॉइंट भी देना चाहती हूँ कि ये जो सब दायान दीन जिनसे मैं मुखातिब हूँ, बहुत सी ढेर सी दुआओं के साथ और इस्तकामत के पैगाम के साथ और साबित कदमी की दरखास्तों के साथ एक पैगाम जरूर दूंगी कि हम सब एक तो देखें कि एक अच्छी दाइया में क्या सिफात होती हैं और उन सिफात के तस्करे के साथ साथ अपना मुहासबा करते जाएं। क्या मेरे अंदर वो सिफात हैं? अल्लाह ने मुझे दीन और दावत
कि तबलीग के लिए एक नाकिस सी कोशिश करने की तौफीक तो दे दी, तो क्या मैं इन सिफात से मुत्तसिफ हूं कि नहीं। आपकी याद दहानी के लिए प्रोजेक्टर पे ये बात चलती जाएगी ताकि जो मैं बोल रही हूँ वो आर्गुमेंट भी होता जाए, आप लोग लिखते भी जाएं और ये तस्वीरें जहन नशीन भी होती जाएं और ये तस्वीरों के खाके हमारी शख्सियत में शामिल भी होते जाएं। सबसे पहली सिफत, एक दीन की दाइया की और दीन की दाई की पहली सिफत जो जरूरी है वो इखलास। इखलास, आपको पता है कि अल्लाह के महबूब बंदों की सिफत क्या है, मुखलिसीन अलहुद्दीन हुनफा लिल्लाह, अपने दीन को अल्लाह के लिए खालिस करते हैं, अल्लाह के महबूब बंदों की सिफत है। इखलास का एक समुंदर अमल, इखलास का एक कतरा अमल के समुंदर से बेहतर है। तो दीन की दावत देने वाले के लिए जो पहली सिफत लाजिम है वो इखलास है, क्योंकि दीन की दावत देने वालों ने लोगों को किसके शिकंजे से आजाद करना है, किसके गर्दनों से उस किसका कलादा उतारना है, इन्नहु लकुम अदुव्व मुबीन, उस शैतान का कलादा गर्दनों से उतारना है ना, और उस शैतान ने अल्लाह सुभाना ताला को खुद उस मुकालमे में जो उसने जन्नत से निकाले जाने के वक्त कहा था, उसने सबसे पहली बात ये बताई थी कि मैं इन पर हमला करूंगा, प्यादे लाऊंगा, सवार लाऊंगा, उनके आगे पीछे दाएं बाएं हर तरह से हमला करूंगा, लेकिन उसने नुस्खा बता दिया था कि मेरे वार से सिर्फ कौन बचेगा, मुखलिसीन, इबादुल्लाहिल मुखलिसीन। शैतान ने अल्लाह से मुखातिब होकर कहा था इबादुल्लाहिल मुखलिसीन, अल्लाह के मुखलिस बंदे बचेंगे। तो एक दीन की दावत ने देने वाले ने अपने आप को भी शैतान के शिकंजे से अदुबो मुबीन से बचाना है और लोगों को भी उसके शिकंजे से निकालना है, तो फिर उसके लिए क्या जरूरी है, इखलास जरूरी है। किसका इखलास, दीन के दाई में इखलास क्या होगा कि नंबर वन इखलास का मतलब ये होगा कि वो दावत खालिसतन अल्लाह और अल्लाह के कलाम और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की देगा, किसी फिरके की, किसी ग्रोह की, किसी मसलक की, किसी तकलीद, किसी कोई तसव्वुर नहीं होगा। वो दावत किसकी देगा, नाहनु लहू मुस्लिमून बनके वो दावत खालिसतन, वातसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीअ वला तफर्रुकु, उसकी दावत में कोई फिरका, कोई मसलक, कोई ग्रोह, कोई किसी किस्म की फिरका वारियत नहीं होगी। उसकी दावत खालिसतन किसकी दावत होगी, कुरान और हदीस और सुन्नत की दावत होगी। और इखलास का दूसरा मतलब दावत के हवाले से यह है कि वो दावत खालिस अल्लाह के लिए देगा, उसकी दावत में कोई दुनियावी गरज, कोई मनफियत, कोई फायदा, कोई नफा, कोई नुकसान, कोई रिया, कोई दिखावा, कोई नमूदो नुमाइश नहीं होगा। वो जो नबियों ने कहा ना, इन अजरिया इल्ला इल्लाह, मैं इस दुनियावी रिवॉर्ड के लिए नहीं करता हूं, मैं इस दुनिया में अपनी शोहरत, अपनी, आपको क्या पता है याद है हदीस में क्या आ गया है, वो कयामत के दिन वो जो एक आलिम होगा जिसका मुकदमा पेश किया जाएगा और अल्लाह कहेगा कि मैंने तुझे दीन का इल्म दिया, तूने क्या किया, वो कहेगा सुबह शाम अल्लाह के बंदों तक पहुंचाया, दो लोग रश के काबिल भी तो वो है, मैंने सुबह शाम इसको लोगों तक पहुंचाया, क्या कहा जाएगा, अल्लाह फरमाएगा नहीं तू झूठा है, इसमें क्या नहीं था, इसमें इखलास नहीं था, तू झूठा है, तूने दावत तो दी, सुबह शाम भी दी, दिन रात भी दी, लगातार भी दी, लेकिन तेरी दावत का मकसद सिर्फ ये था कि लोग कहें तू बड़ा खतीब है, लोग कहें तू बड़ा आलिम है, लोग कहें तू बड़ा मुफस्सिर है, लोग कहें तेरी बात में बड़ी फसाहत है, तू कहे तेरी महफिल बड़ी है, नहीं, इसको जहन्नुम में डाल दो, अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिन, इखलास। सबसे पहला अपना मुहासबा कर ले, लिख लीजिए सवाल, क्या मैं खालिसतन अल्लाह और अल्लाह के रसूल और अल्लाह की किताब की दावत देती हूं, मेरी दावत में कोई आमेजिश तो नहीं है, कोई फिरका वारियत, कोई मसलक परस्ती, कोई धड़ेबाजी का रंग तो नहीं है, और क्या मैं खालिस अल्लाह के लिए करती हूं, क्या मैं अपनी नामवरी, अपनी शोहरत या कोई दुनियावी अगराज़ो मकासिद के लिए तो नहीं करती। मुहासबा कर लिया, ये तो पहली सिफत है जिसका मैंने तस्करा किया। दूसरी सिफत, जाहिर है एक शख्स जब दीन की दावत देता है तो उसकी बात को लोगों तक पहुंचाने के लिए और समझाने के लिए उसकी बात में लॉजिक होनी जरूरी है ना, लॉजिक होती है और हिकमत से बात समझाई जाती है, और लॉजिक हमेशा दलील से आती है,
अल्लाह ने कुरान में फरमाया ना, कुल हातु बुरहानुकुम इन कुंतुम सादिकीन, अपनी दलील लाओ। और दलील क्या है? एक मुसलमान दीन की दावत देने वाले की दलील क्या होती है? बहुत दफा लोग आपसे सवाल करते हैं, मौसीकी सुननी जायज है, नेल पॉलिश लगानी जायज है, कुरान को इस हालत में पढ़ना जायज है, आपके पास दलील क्या होती है? कुरान, हदीस, सुन्नत, ऐसा ही है ना। दीन की दावत देने वाले की बात लोग कब मानते हैं? वो कहे कि मेरी ये राय है, नहीं ना, उसकी बात तब मानते हैं जब वो कुरान, हदीस, सुन्नत, सीरत का हवाला दे के बात करता है। तो दूसरी चीज एक दीन की दावत वाले के पास होनी जो जरूरी है, इल्म, फहम, तफक्कुर और तदब्बुर। कुरान और हदीस का इल्म, फहम, तफक्कुर और तदब्बुर। आपको बताया ना कि क़ुर्ब क़यामत की निशानियों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, इल्म उठा लिया जाएगा, इल्म भी नहीं, आलिम उठा लिए जाएंगे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी पेशेंट गोई फरमाई थी कि लोग जाहिलों से दीन के मसले पूछेंगे, यानी जिनके पास हकीकी कुरान का इल्म और फहम नहीं होगा, वो आलिम बन के बैठ जाएंगे, लोगों को दीन सिखाने के लिए बैठ जाएंगे, लोग जाहिलों से दीन का मसला पूछेंगे, वो खुद भी गुमराह होंगे और लोगों को भी गुमराह करेंगे। अल्लाह हमें इनमें ना बनाए, अल्लाह हमें इनमें ना बनाए। अपने आप से सवाल करें, क्या मैं कुरान में तफक्कुर और तदब्बुर करती हूं? कुरान का तर्जुमा और तफसीर पढ़ने के बाद कि इसमें असूल क्या है, इसमें पैगाम क्या है, ये मुझे क्या कह रहा है, और इन आयात के मुकाबले में मैं क्या कर रही हूं, मेरा माशरा क्या कर रहा है, मेरी बरादरी क्या कर रही है, ये एक दाई के लिए लाजिम है, ये लाजिम है एक दीन की दावत देने वाले के लिए। और फिर अपना मुहासबा करें, क्या मुझे कुरान में रसूख है, रासिखुन अल इल्म हूं? कुरान में रसूख कैसे मिलता है? सूरह बकरा में आता ना, अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यतलूनहु हक्क तिलावतिही उलाइका हुमुर रासिकून, यही लोग रासे, उलाइका यही वो लोग हैं जो इस पर ईमान लाते हैं। ईमान और रसूख तभी मिलेगा जब कुरान के अंदर तफक्कुर होगा, तदब्बुर होगा, उसमें गौर और फिक्र होगा। दूसरी बात, एक दीन की दाइया के लिए क्या जरूरी है, सब बोले, कुरान का पुख्ता इल्म, कुरान हदीस में रसूख, उसका फहम, उसमें तफक्कुर और तदब्बुर जरूरी है। ये होगा तो हमारे लिए दावत आसान है। आज मेरी एक फोर्थ या फिफ्थ बैच के एक स्टूडेंट हैं, उन्होंने हदीस बुखारी पढ़नी शुरू की और वो बात मेरे साथ ये शेयर कर रही थी, कहती है कि जब तक मैं सिर्फ कुरान की दावत दे रही थी और मैंने बुखारी नहीं पढ़ी थी, अब मैंने बुखारी पढ़ी है तो अब मुझे फर्क महसूस होता है, और अब मैं बुखारी पूरी की पूरी सुन रही हूँ और लिख रही हूँ और उसके हिसाब से मैं क्लास कर रही हूँ, तो मुझे फर्क पता चलता है कि मैं सिर्फ हदीस पढ़े बगैर जब मैं कुरान पढ़ा रही थी तो मैं सवालों के जवाब कितने नाकिस और टूटे फूटे तरीके से दे रही थी, क्योंकि मसाइल तो हदीस ही समझाती है, पूरा कुरान और दीन पर इल्म करने का तरीका तो हदीस, अमल करने का तरीका तो हदीस ही सिखाती है। दाई की तीसरी सिफ्त, हाँ जी, प्रोजेक्शन चल रही है साथ साथ, मजबूत ताल्लुक बिल्लाह, मजबूत ताल्लुक बिल्लाह। दीन की दावत देने वाला जोड़ता किसके साथ है? हाँ जी, दीन की दावत देने वाले ने लोगों को जोड़ना किसके साथ है? अरे मखलूक को खालिक से जोड़ना है, बंदों को अल्लाह से जोड़ना है, अपने से तो नहीं जोड़ना, ना फिरके से जोड़ना है, ना घरों से जोड़ना है, ना मस्तक से जोड़ना है, वो तो बंदों को खालिक से जोड़ता है। तो जिस दीन की दावत देने वाले ने बंदों को अल्लाह से जोड़ना है, तो अगर जोड़ने वाला खुद ही अल्लाह से ना जुड़ा तो वो जोड़ेगा क्या? समझ में आई बात? अपना ताल्लुक बिल्लाह का मुहासबा कीजिए। ईमान का पैमाना क्या है? वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बा लिल्लाह। तो लिहाजा तीसरी बात जो लाजिम है कि दीन की दावत देने वाले का अपना अल्लाह से ताल्लुक कैसा है? क्या हमारे दिलों में अल्लाह की मोहब्बत तमाम मोहब्बतों पर गालिब है? और ये जो बहुत इज्तमात में मैं हमेशा महाना, हमेशा लगातार का हदफ देती हूँ, वो क्या दिया करती हूँ? हमारे तमाम अरकीन को पता है कि लगातार अपनी जबान को जिक्र इलाही से ताल्लुक बिल्ला कैसे मजबूत बनता है? वो जो मैंने आपको शायद पिछले इज्तिमा में इख्वानुल मुस्लिमून की मिसाल भी दी कि अब्दुल अजीज गफार साहब ने
बताया वाकया कि मैं इख्वान के पास गया और मैं हमेशा ये हैरान होता था कि इख्वान इतने गालिब क्यों, और मौलाना मौदूदी रहमुल्ला की तहरीक पर चलने वाले और इनकी तहरीरों के ऊपर अपनी तहरीक बनाने वाले, वो आज हमसे आगे क्यों और आज हमसे ज्यादा मजबूत क्यों। उन्होंने कहा कि मैंने उनकी इज्तमाईत में देखा कि जब उनकी इज्तमाईत में कोई बात हो रही होती थी, कुछ डिस्कस हो रहा था, कोई मीटिंग, कोई सेमिनार, बाकी सबकी जबानें हिल रही होती थी, बाकी सबके होंठ हिल रहे होते थे। ये जिक्र इलाही है, जबान पर अल्लाह का और दिल में अल्लाह की याद। क्या हम जाकिर हैं? क्या अपने चलते फिरते, उठते बैठते, सोते जागते हर मौके पर हमारी जबानों और हमारे दिलों में अल्लाह की याद है? और अल्लाह के बॉन्ड को मजबूत करने के लिए नमाज। और कौन सी नमाज? दीन की दावत देने वाले कौन सी नमाज का एहतमाम करेंगे? अरे फर्ज तो अल्लाह का हक है, फराइज तो अल्लाह का हक है। क्या अल्लाह ने आपको आपके सिर्फ हकूक दिए हैं? क्या उसने सिर्फ आपको आपकी जरूरियात दी हैं? बताएं हमारी जरूरियात क्या है? एक इंसान की बेसिक जरूरतें क्या है जिससे जिंदगी चलती रहती है? हवा, खाना, पीना, दो जोड़े। बताएं अब अल्लाह ने सिर्फ जरूरतें दी हैं? अल्लाह ने जरूरतों से बहुत ज्यादा दिया, तो कम से कम दीन की दावत देने वाले को सिर्फ फर्ज नमाज नहीं। आपको पता है ना कि वो हदीस का मफहूम है कि अल्लाह फरमाता है कि जब मेरा बंदा फर्ज नमाज पढ़ता है तो फिर मैं उसके दिल में अपनी मोहब्बत डालता हूँ, और जब मेरा बंदा फर्ज के बाद नफल पढ़ता है तो फिर उसको मैं अपना महबूब बना लेता हूँ, और फिर जब वो मेरा महबूब बन जाता है तो फिर मैं जिबरीले अमीन को कहता हूँ, जिबरीले अमीन फरिश्तों को कहते हैं, फरिश्ते कायनात को कहते हैं, और सारी कायनात में फिर उसकी मोहब्बत डाल दी जाती है। और दूसरी हदीस में कि जब फिर वो नफल इबादत करने वाला मेरा महबूब बन जाता है तो फिर मैं उसके हाथ बन जाता हूँ, हक के अलावा कुछ नहीं थामता, मैं उसके पाँव बन जाता हूँ, हक के अलावा कहीं और नहीं चलता, मैं उसकी आंख, उसके कान बन जाता हूँ, हक के अलावा कुछ नहीं सुनता, कुछ नहीं देखता। अल्लाह हमें ये कैफियत अता फरमाए। तो लिहाजा मजबूत ताल्लुक बिल्ला के लिए कौन सी नमाजें? कम अज कम जिंदगी में कोई नफल नमाज। मुहासबा कर लीजिए, माशरे में बहुत से लोगों को अल्लाह ने कुरान का इल्म नहीं दिया, माशरे में बहुत से लोगों को अल्लाह ने तबलीग और दावत के लिए मुंतखब नहीं किया। अगर अल्लाह ने आपको मुंतखब किया, ये बाकियों से एक जायद नेमत दे दी, अल्लाह के दीन की वरासत का हकदार बना दिया, तो फिर जिंदगी में अल्लाह के ताल्लुक के लिए कोई ना कोई नफल नमाज। नमाज में कर रहे हैं सब? हाँ जी, अपनी स्कोरिंग भी करते जाइए, और जहां स्कोरिंग कम है वहां पे अपना मुहासबा करके अल्लाह से इस्तग़फार भी करते जाइए। चौथी चीज, हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दीन की दावत देने वाले ने करना क्या है? अरे अल्लाह के बंदों को किसका दरस पढ़ाना है? दीन की दावत देने वालों ने अतीउल्लाह व अतीउर रसूल समझाना है। दीन की दाइया ने लकत काना लुकुम फी रसूलिल्लाही उसवतुन हसनतुन का दरस समझाना है। वमन युतिल्लाह व रसूलहू फकद फाज फौजन अजीमा का पैगाम बताना है। मुझे बताएं वो दीन की दावत देने वाले ने जिसने ये समझाना है, अगर वो खुद हुब्बे इलाही से खाली हुआ तो वो क्या दरस देगा? दीन की दावत देने वाली खातून के लिए अगली चीज सिर्फ हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है, हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकाजों को समझना जरूरी है। मोहब्बत तो सारी बस्ती करती है, बस मोहब्बत तो सारी उम्मत करती है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। वो तो हस्ती ऐसी थी कि जिनके नाम के पीछे सारी उम्मत अपनी जान देने को तैयार है। मोहब्बत तो सब करते हैं, लेकिन दीन की दावत देने वाली दायाते दीन को सिर्फ हुब्बे रसूल की नहीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकाजे समझने जरूरी। तकाजा क्या है? तकाजा ही तो असल बात है। फत्तबियूनी قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत। अल्लाह ने कुरान में फरमाया ना, फला वरब्बी का ला युमिनून हत्ता युहक्किमू का फीमा शजरा बैना सुम्मा ला यजिदू फी अन्फुसिहिम हरजन मिम्मा कज़ैता सुम्मा सल्लमू तस्लीमा। कि तुम तो ईमान ही नहीं हो सकता,
जब तक तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी जिंदगी के फैसले करने वाला हकम तस्लीम नहीं करोगे, उनके फैसले, उनकी हदीस, उनके सुन्नत के जरियों के जरिए अपनी जिंदगी के लाए अमल और फैसले और चार्टर डिसाइड नहीं करोगे, तुम्हारा तो ईमान ही मुकम्मल नहीं। और फैसले कैसे तस्लीम करोगे? सल्लिमु तस्लीमा, अच्छी तरह से, कोई रिग्रेट्स नहीं, कोई आफ्टर थॉट्स नहीं। पूछे अपने आप से सवाल, क्या मेरी खुशियां, मेरी गमियां, हमारी शादियां, हमारे ब्याह, हमारी वफातें, हमारी वलादतें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत के रंग में रंगी नजर आती हैं कि नहीं? अगर नहीं तो शायद हम हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकाजों को नहीं निभा रहे, शायद हम हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावों को हक साबित नहीं कर रहे। अच्छा, दोहरा लीजिए, क्या क्या चीजें अभी सिर्फ में देखी आप बोले? इखलास, दूसरी कुरान और हदीस का इल्म, तफक्कुर और तदब्बुर, तीसरी ताल्लुक बिल्लाह, चौथी हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके तकाजों को समझना। इन चार चीजों के बाद जो अगली चीज जरूरी मैं समझती हूं, जिम्मेदारी का एहसास। जिम्मेदारी का एहसास, किस जिम्मेदारी का? वो जो अल्लाह ने फरीजा दीन बना दिया ना, बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया था, लेकिन मुखातिब हम सब है। हुक्म खुदाबंदी की वो जो जिम्मेदारी है ना कि जो तुम तक पहुंचा, पहले तो ये बताएं कुछ पहुंचा भी कि नहीं पहुंचा। अगर इनकार करेंगे तो कुफरान नेमत करेंगे, इकरार तो करें कि पहुंचा। अल्हम्दुलिल्लाह, मा तौफीकी इल्ला बिल्लाह। अब तो उस मोड़ में खड़े हैं ना कि माने भी तो मरते हैं और ना माने भी तो मरते हैं। क्या ख्याल है? पहुंचा ना, तो जब पहुंचा तो क्या करना है? फिर उसका हुक्म है, बल्लेग, अब पहुंचा दिया मैंने तो अब इसको तुम पहुंचाओ, क्योंकि नबी तो नहीं आएगा, कोई रसूल तो नहीं आएगा। अब तुम तक पहुंचा दिया, अल्लाह ने बिठा के एयर कंडीशन हॉलों में, सोफों पे बिठा के, लाइटों में, झमझमों में, साउंड सिस्टम से बिठा के तुम्हें हदीस भी पहुंचाई, तुम्हें सीरत भी पहुंचाई, तुम्हें सहाबा के वाक्यात भी पहुंचाए, तुम्हारे ईमान भी ताजा किया। अब क्या करो? इनके ऊपर नागने बन के बस बैठी रहो, अपने वजीफे, अपने तहज्जुदों में रातें झपती रहो, पहुंचा भी दो। देखा है जो कुछ मैंने औरों को भी दिखलाते, ये एहसास है जिम्मेदारी की। अल्लाह ने कहा है पहुंचाओ, बल्लिग। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? फल युबल्लिगुल गायब शाहिद। अल्लाह ने कहा था बल्लिग करो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बल्लिग किया, गवाही ली, और फिर हमें आप सबको हज्जतुल विदा पे कहा अब तुम पहुंचा देना। एहसास से जिम्मेदारी है। अल्लाह ने तो उम्मतन वसतन क्यों कहा था? कज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतन, क्यों? कि तुम क्या करो? शुहदा लिन्नास, दीन की गवाही देने के लिए हमें उम्मतन वसतन, खैरन उम्मतन। अभी बच्ची ने आयत पढ़ी, कुंतुम खैरा उम्मतन, क्यों? अपने लिए, खुद कुरान पढ़ने के लिए, खुद वजीफे सीखने के लिए, खुद जिंदगी की आसानी की दुआएं सीखने के लिए, अपने कुरान की तलावत से अपनी दस दस नेकियों का अजर समेटने के लिए। खरजत लिन्नास, तुम्हें तो अपने लिए बनाया ही नहीं गया था, तुम्हें तो लोगों के लिए बनाया गया था। अपने वजीफों, अपने जोड़ों, अपने हेयर स्टाइल, अपने घरों, अपनी कोठियों, अपनी जायदादों के लिए तो तुम्हें बनाया ही नहीं गया था। ये तुम्हें ताज तो बड़ा अच्छा लग रहा है खैर उम्मत इनका, लेकिन ये जो ताज तुम्हारे सरों पे, और फिर तुम पे तो एक और ताज है, खैरकुम मन तअल्लमल कुरान वअल्लमहु। दिल भी लरस जाता है और जबान भी लरस जाती है, हम इस काबिल नहीं है। तो ताज तुम्हारे सिरों पर ऐसे रख दिए, इसलिए रखे कि तुम इसको लोगों तक पहुंचाओगे, इसकी खाफ देखोगे तो जबान से, हाथ से किसी तरह रोकोगे, तड़पोगे तो सही, कम अज कम आंखों से आंसू तो जारी होंगे, जबान से लफ्ज तो निकलेंगे, हाथ उठेगा तो सही, कलम चलेगा तो सही। ये एहसास से जिम्मेदारी होना जरूरी है। क्या मेरे और आपके दिलों के अंदर ये एहसास से जिम्मेदारी है? आज हाथ उठाने की जरूरत किसी को भी नहीं, क्योंकि देख कौन रहा है?
अलीमों में जाते सदूर तो मेरा रब है ना, वो देख रहा है कि ये एहसास है कि नहीं। अगर है तो आपको मुबारक। अच्छा जनाब, फिर इस एहसास के बाद एक अगली चीज, लेट्स टॉक पॉजिटिव। अल्लाह के वादे का यकीन होना जरूरी है हाँ, और अल्लाह के सौदे पर ईमान होना जरूरी है। क्या ख्याल है, कोई सौदा अल्लाह ने ऑफर किया है? कौन सा सौदा ऑफर किया? ऐसे ना मुझे टिश्यू दे दीजिएगा। अल्लाह ने कौन सा सौदा किया है, कहाँ किया है? सूरह तौबा में क्या किया भाई, बोले इन्नल्लाह अश्तरा, अल्लाह ने सौदा कर लिया। दुनिया के सौदों के पीछे मर मिटते हैं, अल्लाह सौदा कर रहा है। गवादर के सौदे के पीछे सारा पाकिस्तान चला हुआ है। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मोमिनीना, सबसे नहीं करता अल्लाह तो चुने वो से करता है। अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह की मानते पर अल्लाह उनसे सौदे करता है, बार्टर कर रहे हैं। अल्लाह क्या चीजें मांगता है? दो, माल जान है? नहीं, इतनी जल्दी जवाब ना दें, जरा टटोल लें। हाय बताएं, डाले हाथ जेबों में, माल है, माल है, जान है, जान दी दी हुई उसी की थी। हक तो ये है कि हक कर ऐसी है। वो सहाबा ने जब वो उस उसमें डालने लगे थे ना बड़ी सी कढ़ाई में तेल के, तो वो रोने लग पड़े थे। क्यों रो रहे थे? उसने समझा, कैसरे रोम ने समझा, मौत के डर से रो रहे। वो तो रो रहे थे इसलिए कि दुआ ख्वाहिश आ रही है कि अल्लाह ने मुझे 1,000 जाने दी होती, जितने मेरे जिस्म पर बाल हैं उतनी दी होती, और हर दफा ऐसे कुर्बान करता। तो क्या ख्याल है, अल्लाह के सौदे पर ईमान है, करना चाहते हैं? तो दीन की दावत वाले ने दुनिया के लिए नहीं भाई, मेरी गाड़ी बन जाएगी, मेरी कोठी बन जाएगी, हाँ एक इदारा बने के साथ घर भी बन जाएगा, नहीं, एक इदारा बन जाएगा और एक जन्नत में घर बन जाएगा। मेरा जान भी लगे, मेरा माल भी लगे, मेरा वक्त भी लगे, मेरी औलादें भी लगे, और अल्लाह कबूल करके ठिकाने लगाते। ये वो यकीन, जब तक एक दीन की दावत देने वाले को ना इस सौदे पर यकीन नहीं होता, यकीन माने कोई दावत नहीं दे सकता। और अल्लाह का एक वादा है कुरान में, उस वादे पर भी पुख्ता यकीन होना जरूरी है। वो वादा क्या है? अल्लाह ने कुरान में फरमाया, इन तंसुरुल्लाह, अल्लाह को मेरी और आपकी मदद की जरूरत नहीं है। मतलब क्या है? मन अंसारी अल्लाह, नबियों ने कहा था, क्या मतलब था? वो तो अल्लाह ने कहा था इजा जा नसरुल्लाह, ये तंसुरुल्लाह क्या है? इन तंसुरुल्लाह, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे, अल्लाह की दीन की अशात, उसकी तबलीग, उसकी निफाज, उसकी हिफाजत, उसमें अपने तन मन धन लगा के, अपने सुबह शाम दिन रात लगा के अल्लाह के दीन की हिफाजत में अल्लाह की मदद करोगे तो क्या होगा? दो वादे हैं, दो वादे हैं। यंसुरकुमुल्लाह, वो फिर अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। और दूसरा वादा, वो युसब्बित अक्दामकुम, वो तुम्हारे कदम जमा देगा। बताएं इस वादे पर यकीन है कि नहीं है? सौदे का हिरस है, सर तो हिला दें। सौदे का यकीन है? ये सौदे का यकीन कोई ना हुआ ना तो काम कोई नहीं बनना, और इस वादे का यकीन ना हुआ तो भी काम नहीं होना। क्योंकि जब ये यकीन हो जाए ना कि मैं मदद करूंगी तो कौन मदद करेगा, निकलती क्यों नहीं खवातीन, निकलती क्यों नहीं? घर के काम काज बके, अरे इनको कौन समेटेगा? मैं समेटूंगी? नहीं, मेरा रब समेटेगा। अल्लाह ने वादा किया कि नहीं किया? तीन लोगों की मदद का वादा अल्लाह ने अपने जिम्मे लिया है। कौन से हैं वो तीन? पहला कौन सा है? हदीस के अल्फाज है, सही हदीस के अल्फाज है, तीन लोगों की मदद का जिम्मा अल्लाह ने अपने जिम्मे ले लिया। पहला टॉप ऑफ द लाइन मुजाहिद फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के काम में निकल के तो देखो, वो तुम्हारी तो मदद का जिम्मा लेता है। अल्लाह फरमाते हैं, जो बंदा मेरे काम में निकलेगा मैं उसके काम में निकलूंगा, जो मेरा काम बनाएगा मैं उसका काम बनाऊंगा। बताए ना, मैं अपना काम खुद बेहतर बनाऊंगी, मैं अपने घर की हिफाजत खुद बेहतर करूंगी, या मेरा रब मेरा काम बनाएगा और मेरा रब मेरी हिफाजत करेगा? बताए, यही दो रुकावटें होती है ना, दुनिया बना लूं और इस दुनिया को बचा लूं। मेरी दुनिया को मेरा रब बचाएगा
और मैंने दुनिया नहीं, मैंने वहां का सौदा करना है। दीन की दावत देने वाला इस सौदे का हरीस होगा और दीन की दावत देने वाले को अल्लाह के इस वादे का यकीन होगा। दावत तभी होगी वरना नहीं हो सकती। और फिर अल्लाह तो हमेशा लेता एक है और देता दो है ना। वो कहता है मदद करोगे तो मैं मदद करूंगा और ऑन टॉप क्या करूंगा। जब हम कोर्स कर रहे होते हैं और हम क्लासेस में होते हैं तो हमारा ईमान वो तो सहाबा का ईमान बदल जाता था, मुनाफिक हो गए हंजला, है ना। वो जो 2 साल के क्लोज के दौरान है, जो बच्चे बाद में आए, बताएं कैफियत वही होती है। हाँ जी बताएं। कोई बच्ची जो अब कोर्स कंप्लीट करने के बाद अब आई है और अब पढ़ा नहीं रही है, जरा वो तो खोल के अपना दर्द हाल और दर्द दिल बताएं। हाँ जी बताओ। काय सानिया, मेरा मतलब तनकीद नहीं है, मोहब्बत है। मेरा मकसद तनकीद हरगिज नहीं है, क्योंकि हम सब के दरमियान मोहब्बत का तरीका सिर्फ यही है कि एक दूसरे को इस चीज की तरफ लाया जाए। कोई एक अगर पीछे रह गया तो उसको अपने से आगे निकालने की हिरस और शौक की जाए, यही हमारी बाहमी मोहब्बत का तकाजा है। लेकिन बताएं क्या ईमान का हाल जो वो कुरान की नशिस्तों में होता है या ताल्लुक बिल कुरान या कोर्स के दौरान होता है, क्या अगर इससे निगड़ जाए और अलग हो जाए तो वही रहा करता है? हाँ है ना, कैसे बदल जाता है ना। आप देखें कि दौरे कुरान के बाद जब 15 दिन की छुट्टियां होती हैं तो कुछ हम दुनियादार से, हम तो वैसे ही बहुत दुनियादार हैं, लेकिन दुनिया ज्यादा नजर नहीं आने लगती। वो 15 दिन की छुट्टी होती है तो मुझे घर के जाले भी नजर आने लगते हैं और पता नहीं क्या क्या नजर आने लगता है। जिनके साथ घर बड़ा आराम से चल रहा होता है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा होता, वो छोटी छोटी टेढ़ा पड़ा हुआ तौलिया भी दुखने लगता है और एक अखबार इधर की उधर पड़ी हुई। वो मैं जब काम पे आ जाती हूँ तो वो अखबार नहीं भी तय होती तो मेरे घर की खुशी में तो कोई कमी नहीं होती। जब मैं घर पे होती हूँ तो भले चंगे बेड स्प्रेड को भीर भीर सीधा करती रहती हूँ। ऐसे कर रहे होते हैं ना। लेकिन याद रखिएगा कि ये वो कैफियत है कि अगर हम चाहते हैं ना कि हम इस दीन पर साबित कदम रहें तो भी काम करना है। मैं आप लोगों को हमेशा ये कहती हूँ, वो पढ़ गया जिसने पढ़ा दिया। क्योंकि जब तक हम दीन के साथ किसी शक्ल में जुड़े नहीं रहते, कुरान पढ़ना सिर्फ मकसद नहीं है, कुरान पढ़ने के बाद अमल भी करना है और उसकी दावत भी देनी है, फिर ही युसब्बित अक़दामकुम का मामला होगा। अगर चाहते हैं कि वो कैफियत में साबित कदमी रहे, वो तालीम, वो तरबियत, वो तस्तिया जो कुरान की तालीम के दौरान रहा, अगर उसमें साबित कदमी चाहते हैं, उसमें पुख्तगी चाहते हैं, उस तस्तिया को कायम और जारी रखना चाहते हैं, तो दावत इल कुरान और अल्लाह के दीन की मदद में अपना किरदार अदा करना जरूरी है। अच्छा जनाब, 7वीं और बहुत एक मुश्किल भी और बड़ी जरूरी सी सिफ्त, बाअमल होना। दीन की दावत, जैसे आज हमारे बहुत ही मोहतरम भाई ने भी यही बात कही कि अगर घर की तरबियत करना चाहते हैं, कु अनफुसकुम वाहलिकुम नारा करना चाहते हैं, घर वालों को बदलना चाहते हैं, तो क्या करें? अपनी जात को रोल मॉडल बनाएं। दीन की दाइया के लिए जो अगली चीज बहुत ज्यादा जरूरी है, बाअमल होना। अल्लाह कुरान में फरमाता है, वमन अहसन कौलम मिम्मन दाआ इलल्लाह। अरे उससे अच्छी बात किसकी है जो अल्लाह की तरफ बुलाता है लेकिन और क्या करता है, वामिला सालिहन वकाला इन्नी मिनल मुस्लिमून। सिर्फ लोगों की दीन की तरफ दावत नहीं देता, खुद भी अमले सवाले करता है और ऐलान भी ये करता है कि मैं अल्लाह का मुस्लिम हूं। तो सबसे अच्छी बात करने वाला सिर्फ दावत देने वाला नहीं है। सूरह सफ में अल्लाह ने क्या फरमाया है, ऐसे हिला के रख देती है, लिमा तकुलूना मा ला तफालून। वो बातें कहते क्यों हो जो तुम करते नहीं। कबूर मक्तम इंदल्लाह अन तकुलू मा ला तालमून। अल्लाह को जहां अच्छी बात उस दाई की लगती है वहां सबसे ज्यादा गुस्सा किस बात पर आता है, अल्लाह को। अस्तग़फिरुल्लाह। अल्लाह ने एक जगह कहा कि मुझे सबसे अच्छी बात उस दाई की लगती है जो दावत देता है और अमल करता है, और अल्लाह ने कहा मुझे सबसे ज्यादा गुस्सा उस पर आता है जो दावत देता है और उसके खिलाफ खुद करता है। और अल्लाह के इस गुस्से की
अल्लाह के इस गुस्से की, के कौल और फेल के तजाद वाले दाई का अंजाम अल्लाह का गुस्सा। आप हदीस में देख लीजिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना कि कयामत के दिन एक शख्स होगा जो जहन्नम के गड़े में वो चक्कर काट रहा होगा और अपनी आंतें घसीट रहा होगा। अल्लाह लोग उसको उसके क्याफे से पहचानेंगे, उसके उसके हुली उसके शक्ल से पहचानेंगे। अल्लाह वहां की रुसवाइयों से बचा लेना। लोग उसे देखेंगे और उसे पूछ के क्या कहेंगे, उसे कहेंगे कि दुनिया में तो तू हमें बड़ी अच्छी अच्छी बातें बताता था, मतलब तूने जो हमें बताया उसकी वजह से हम यहां पहुंच गए, पता तेरा ये हाल क्यों हुआ, मतलब तेरे पास तो इतना इल्म था, इतना फहम था, तू इतने खुतबे देता था, इतने लोगों के दिल बदलता था, इतने घरों इतनी सोचों को बदलता था, इतनी बेपर्दाओं को हिजाब करवाता था, तेरी बातें ऐसे लोगों के दिल बदलती थी, तेरा ये हाल क्यों हो गया। वो क्या कहेगा, वो कहेगा मैं तुम्हें तो बताता था लेकिन मैं खुद अमल नहीं करता था। अल्लाह हमें कौल और फेल के तसाद से बचाए, अल्लाह हमें अल्लाह के गजब से बचा लेना। अल्लाह सुभाना ताला हमें जाहिर और बातिन के तजाद से बचा, हमें रिया इसराफ से बचा। अल्लाह जो कहते हैं उसको कहीं ऐसा ना हो कि लोगों को तो हम बड़े अच्छे अच्छे अखलाक की दावत दें और खुद बद अखलाकियां जिंदगी में, लोगों को लंबे लंबे रकू और सुजूद के पैगाम और हदीसें सुनाए और खुद नमाज की चोरियां। अल्लाह हमें कौल और फेल के तजाद से बचाए। हाँ जी, आठवीं सिर्फ जो एक दीन की दावत वाले के लिए जरूरी है। इतनी काफी हो गई है या कुछ और बता दूं मैं, या आज इतनी हजम कर लें? हाँ जी, आठवीं सिर्फ नरमी। दीन की दावत नरमी से देना। कुरान क्या कहता है, ला इकराहा फिद्दीन, जबर तो अल्लाह नहीं करता, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं करते, तुम कौन आगे जबर करने वाले। दीन यस्सिरु वला तुअस्सिरु, आसानियां करो सख्तियां ना करो। अपने आप से सवाल करें, दीन की दावत देनी है नरमी से, मोहब्बत से, मेहरबानी से, हुस्न सलूक से, हुस्न अखलाक से। अपने आप से सवाल करें, दावत के दौरान मेरे अंदाज में, मेरे लहजे में, मेरे जुमले में, मेरे अखलाक में, मेरे रवैयों के अंदर कोई सख्ती तो नहीं, कोई तलखी तो नहीं, कोई करख्तगी तो नहीं। ये चीजें दीन से मुतनफर भी करती हैं और खाइफ भी करती हैं। फिर जुमला बोलो, मेरी बातों में, मेरे अंदाज में, क्योंकि हर एक चीज में सख्ती हो सकती है ना, मेरे अंदाज में, मेरे लबो लहजे में, मेरी बातों में, मेरे जुमलों में कोई सख्ती, कोई करख्तगी, कोई हार्शनेस तो नहीं है। मैं कहीं दीन में बेजा तशद्दुद का, हाँ जहां हक सच है कमाते वो पहुंचाए जाएंगे, वे बांगे दहन पहुंचाए, हाँ हिकमत से बताए जाएंगे, लेकिन दीन के अहकामात को कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाएगा। लेकिन ये जो तलखी है, आपने बसों का देखा होगा कि लोग जो शायद कभी कभी दीन के इल्म में जरा आगे निकल जाते हैं, उनकी मिजाजों और उनके लहजों के अंदर एक तलखियां और एक हार्शनेस आ जाती है। नहीं, दीन इतना प्यारा, दीन इतना खूबसूरत, तो दीन की दावत देने वालों को भी नरमी, मोहब्बत, मेहरबानी, शफकत, खुलूस, इखलास और ईसार की चाशनी ये लाजिम करनी जरूरी है। नौवीं चीज, दीन की दावत देने वाला, अल्लाह कुरान में कहता है वकब्बिर हु तकबीरा, किसकी बड़ाई बयान करो। हाँ जी, दीन की दावत देने वाले ने किससे जोड़ना है, किससे जोड़ना है ना, बड़ाई किसकी बयान करनी है, तकबीर किसकी पुकारनी है। तो बस अगर उसकी मैं बहुत हुई तो बताएं, अगर वो अपनी बड़ाई के चक्कर में पड़ गया, अपने इल्म, दीन की दावत देने वाले के दिल में कौन कौन सा तकब्बुर हो सकता है। सबसे पहले इल्म का तकब्बुर,
दायाने दीन के दिमागों में शैतान डालते हैं, हम खुद नहीं डालते, वो डालते हैं खन्नास, और बार बार डालते हैं इल्म का तकब्बुर, कभी कभी वो अमल का तकब्बुर भी डालता है, इबादत का तकब्बुर डालता है, अपनी फसाहत और बलागत का तकब्बुर डालता है, अपने हाजरीन की नफरी का तकब्बुर डालता है। नहीं, कौन सी दुआ मांगनी है? अल्लाहुमा जालनी, अल्लाहुमा जालनी सबूरा व जालनी शकूरा व जालनी फी आईनी सगीरा व फी आयुन नासी कबीरा। अल्लाह मुझे मेरी आंखों में छोटा रखना, मुझे मेरी आंखों में छोटा रखना, मेरी दिल में मेरी मैं ना बना देना, आजजी और इनकिसारी। अरे किस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत लेके निकलेंगे जो अपने अपने जूते मुबारक अपने हाथ से गांठते हैं, जो अपने दामन के अंदर गारा मिट्टी ढोते हैं, जो अपने सहन के अंदर खुद झाड़ू मारते हैं, उनकी दावत किसी मुतकब्बिर के जबान लायक है? किसकी दावत देनी है? वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अपने दस्ते मुबारक से मस्जिद नबी की दीवार के ऊपर लगा हुआ बलगम खुरच देते हैं, उनकी आजजी की दावत और उस आजिज और मुनकिसर मिजाज नबी की दावत अगर एक तकब्बुर वाले ने देनी है तो क्या उसके लायक है आजजी? मुहासबा करें, क्या होगा मुहासबा? मेरे दिल में मेरे इल्म, मेरे मेरी नेकी, मेरी इबादत, कहीं मेरे जोरे बयान, मेरे हाजरीन की नफरी का कोई तकब्बुर तो नहीं है? अल्लाह हमें आजजी अता फरमाए, अल्लाह हमें इंकिसारी अता फरमाए। दीन की दावत में अगली चीज जो एक दीन के दावत देने वाले एक रुकन के लिए बहुत जरूरी है, अनानियत से बचना। अना ये क्या होती है? ईगोइज्म, तकबर की बहन है ना, तकबर होता है मैं बहुत बड़ी, और अनानियत से मैं करूंगी, मुझसे करवाएंगे फला से ये। अच्छा मोमिन क्या होते हैं? कल हमने बात की थी, दीवार की ईंटें है ना, ईंट ऊपर लगा दो, ईंट नीचे लगा दो, क्या है? बस मैं ईंट तो हिफाजत ही तो कर रही हूं, ऊपर वाली भी वैसे कर रही है, नीचे वाली भी वैसे कर रही है। दीन की दावत में, जमात में, तंजीम में अना को निकालना होगा। जब हमें सेटअप के अंदर अपनी अना में अच्छे इलाके वाली क्लास मुझसे ले ली और 10 लोगों वाली टूटी हुई क्लास मुझे दे दी, अना नहीं आएगी। क्योंकि असद अली रजी अल्लाह ताला को आपने क्या फरमाया था, अली तेरे लिए क्या बेहतर है, कितने सुर्ख ऊंटों से क्या बेहतर है ना, पता है ना हदीस? तो पता नहीं कहां किसका दिल बदले। दीन के मामलात में नज्म जब्त और डिसिप्लिन में अनानियत, दीन के दाई को, और खास तौर पर वो दाई, वैसे भी दाई तो अकेला होता ही नहीं है ना, दाई क्या अकेला दावत देगा, तो मिलकर इज्तमाईयत के साथ कायम करे। कल बात हुई इस पे, मैं आज नहीं करूंगी। तो वो दाई जब अनानियत नहीं, फिर वो इज्तमाईयत के साथ नहीं जुड़ सकता, और जब वो इज्तमाईयत के अदब और सरीके से नहीं जुड़ सकता तो दाई को एक और चीज क्या निकालनी है, अनानियत, इगोइज्म, कंसीट, नहीं लाइक नहीं है उसके। अच्छा जी, यार भी सिर्फ हुस्ने सलूक और हुस्ने अखलाक। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लिल आलमीन है, काना खुलुकुहुल कुरान है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब मोहसिन है, आप मोहसिन इंसानियत है, तो दीन की दावत देने वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नायब को क्या करना है? उसके अखलाक में, उसके मामलात में और उसकी इबादात में खुसत होना जरूरी है। जब दीन की दावत देने वाला अपने अखलाक और अपने मामलात के अंदर हुसन पैदा करते हैं तो फिर वो क्या बन जाता है? हाँ जी, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा सबने सुना है मुझसे। मोहसिन क्या होता है? मैग्नेट होता है ना, और फिर मोहसिन जब मैग्नेट बन जाता है तो उसको लोगों को अपनी तरफ माइल करने की जरूरत नहीं रहती, वो खुद से खुद उसको कायल करने की जरूरत नहीं रहती, लोग खुद से खुद माइल होने लगते। तो हुस्ने सलूक, और आज हमारे भाई ने भी बहुत अच्छी सी बात की, खिदमत खल्क, दीन की दावत देने वाले को क्या करना जरूरी है,
दीन की दावत देने वाले को, अल्लाह के बंदों को पहले दीन से जोड़ने और दीन की तरफ लाने के लिए खिदमत खल्क। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाँ, अगर वो कूड़ा फेंकने वाले की आयादत है, पानी भरा जा रहा है, वो बूढ़ी सड़क पर चलने वाली का सामान उठाया जा रहा है, या बिलाल हबशी का काम में हाथ बटाया जा रहा है। पता है ना आपको, हजरत बिलाल ने इस्लाम इतनी पहले क्यों कबूल किया था? हबशी काला स्याह गुलाम, सुबह से शाम तक मुशक्कतों में, इतने इतने मालदार थे, उन्होंने इस्लाम कबूल क्यों नहीं किया था? कौन सा मंत्र पढ़ा था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? नबुव्वत से पहले क्या था? खिदमत खल्क। ये खिदमत खल्क, दीन की दावत देने वाले अपने इर्द गिर्द, अपने माशरे में, अपनी बरादरी में, अपने माहौल में खबरगीरी करें, खबरगीरी करें, आनत करें, मदद करें, अच्छे मशवरे दें, रहनुमाई करें, निकले उनकी मदद के लिए, किसी की आदत करें, किसी की गम परस्ती करें, किसी के आंसू पूछें, उनके दुख उनकी खुशी और गमी में। हम कहते हैं कि हम हैंड आउट देते हैं, हम फ्लाई ओवर देते हैं, लोग आते क्यों नहीं? अरे आप कितनी दफा उनके पास जाते हैं, वो आपके पास क्यों आए? करें अपना मुहासबा। मैंने अपने इर्द गिर्द, अपनी बस्ती में, अपने इर्द गिर्द अपने साथियों की लास्ट आदत कब की थी? हम कितनी खबर रखते हैं जिनको हम दावत देने पर एक्सपेक्ट करते हैं कि, और फिर हम बैठ के तनकीद भी करते हैं। वी हैव द हार्ट। पूरी बस्ती में, पूरे मोहल्ले में मैंने हजार हैंड आउट बांटे, कोई भी नहीं आया। अरे मेरी बस्ती में हजार रोने वाले, मैंने किसके आंसू पूछे? जब मैं उनके पास नहीं जाती तो वो मेरे पास क्यों आएंगे? दीन की दावत देने वाले को अपने इर्द गिर्द अगर अपना दायरा कार बनाना है तो उसे मीठा बादाम बनना है। मुफीद बन जाइए, इनेविटेबल बन जाइए, इंडिस्पेंसिबल बन जाइए, और लोगों को अपने साथ जोड़े, और फिर जब वो आपके साथ जुड़े तो फिर किसके साथ जोड़ दीजिए? मोहब्बत से अल्लाह के हाथ में उनका हाथ थमा दीजिए। खिदमत खल्क। और फिर उसके बाद ये भी मेरा ख्याल है बहनों के लिए बहुत ही अहम है, हकूकुल इबाद। दीन की दावत देने के लिए, ये मेरा ख्याल है, वैसे भी आपको पता है कि हकूकुल इबाद क्या है? अल्लाह किसके हक माफ कर देगा और किसके नहीं करेगा? नहीं करेगा। हकूकुल इबाद तो इम्तिहान के पर्चे हैं ना, वो तो फरीजा है, दीन है। और आपको पता है फर्ज की अदम अदायगी पर क्या है? सवाल, हिसाब, सजा भी है। लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि हम नवाफिल को निभाने के चक्कर में फराइज को छोड़ दें। हकूकुल इबाद की कभी नहीं। दीन की दावत देने वाली वो माँ है, वो बहन है, वो बेटी है, वो बीवी है, वो जो भी है, जब वो दीन की दावत के लिए निकलेगी तो किसकी कॉस्ट पे निकलेगी? जब वो दीन की दावत का काम करेगी, तबलीग करेगी, तो वो अपने खाना पकाने का वक्त बचा के नहीं करेगी? अपने शौहर और अपने बेटे के जूते पॉलिश करने की कीमत? मेरी तो आज क्लास भी है, मैं नहीं कर सकती तुम्हारा काम, मैं नहीं खाना पकाऊंगी, आज मेरी दो क्लास है ना। अगर उसने काम करना है तो वो अपनी नींद की कुर्बानी पर और अपनी ताकत की सलाहियत पर कुर्बानी दे के कर सकती है, क्योंकि सौदा उसने करना है, जान और माल उसने देनी है, भूखा पेट तुम्हारे शौहर का नहीं होगा। हमने दावत देनी है तो हम अपनी ताकत, अपनी सलाहियत, अपने आसाब के जोर पर दे सकते हैं तो दे, नहीं दे सकते तो घर बैठी भली है। बात समझ में आ रही है? हम अपने घर वालों के फराइज छोड़ के दीन की दावत नहीं देंगे। अल्लाह हमारे औकात और सलाहियतों में बरकत दे और हमें इत्तेदाल और बैलेंस रखने का भी तरीका समझाए। असल में ये बैलेंस रखना मुश्किल नहीं है, इसको समझना मुश्किल है। जब ये समझ में आ जाता है ना कि ये काम करके निकलना है तो बस ठीक है, We're not just going to walk out. वो फराइज है भाई, वो पर्चा इम्तिहान का, उसको छोड़ के मैं कैसे जा सकती हूँ दीन की दावत के लिए? नहीं, नंबर वन इसलिए भी नहीं छोड़ना। और दूसरी बात है, मैं आपको बताऊं कि अगर एक दीन की दावत देने वाली हकूकुल इबाद को छोड़ के निकलेगी ना, फिर भूल जाए दावत, वापस आएगी अगली दफा के लिए दरवाजे बंद होंगे। क्यों बंद होंगे? हम क्या दुआ करते हैं? वजाली कहां से? वजाली वजीरा मिन आहली। वो जो पीछे छोड़ के आए, खाना नहीं पका के आए, वो क्या वजीर बनेगा? कपड़े नहीं स्त्रियां, आज दफ्तर जाना था साहब ने और जोड़ा गंदा पहन के चले गए, आप एक्सपेक्ट करेंगी वो भाई जान के आपका वजीर बनेगा गंदा?
काम करके जाएंगी भी तो बन गया, तो शायद दुआ कबूल होगी तो बनेगा, वो भी किस्मत वालों के ही बनते हैं, लेकिन एट नो कॉस्ट। अगर उनको अपना अपना नायब, अपना हेल्पर, अपना सपोर्टर बनाना है तो हकूकुल इबाद नहीं तर्कों के, बच्चों के जहनों में भी अगर ये बात जहन, अम्मी तो चली जाती थी बाहर, अम्मी पकड़ती थी बस्ता और दरवाजे खटकाती थी और क्लासे कराती थी, उसको तो मेरे इम्तिहान की भी फिक्र नहीं थी, खाट में डालो ऐसी अम्मा को। वो अपनी बीवी को, यार तूने नहीं तबलीग करनी, कोई काम तू कर ले, तूने अम्मा वाला काम नहीं करना, क्योंकि अम्मा की उस तबलीग की वजह से मैं इग्नोर हुआ, अम्मा की तबलीग की वजह से मेरे ओ लेवल में ग्रेड नहीं आए, अम्मा की तबलीग की वजह से। अगर मेरी तबलीग ने मेरे बेटे को या मेरी बेटी को दीन से मुतनफर कर दिया तो कहीं की बांझी ना बन जाओ। नहीं, अपने हकूको लिबाद की कॉस्ट पर नहीं होगा, दीन की दावत होगी तो किसकी कॉस्ट पर होगी? हमारे जिस्म की, हमारे वक्त की, हमारी नींद की कुर्बानी पर होगी, और इंशाल्लाह वो सौदा अल्लाह से होगा। और वैसे मैं आपको बताऊं, कोई इतनी कुर्बानियां देने की भी जरूरत नहीं पड़ती, इतनी मजबूर मत समझें अपने आप को। हमें मजलूम बिचारी, एक तो हम बेचारे बहुत जल्दी बन जाते हैं, कोई बिचारियां शिचारियां नहीं, अल्लाह की राह में माल लगाते हैं तो अल्लाह कहते हैं 700 गुना बढ़ाऊंगा, अल्लाह की राह में वक्त लगाएंगे तो क्या ख्याल है बढ़ाएगा नहीं, रमजान में लगाते। मुझे बताए दौरे कुरान में कभी कामों का कोई मसला हुआ? कितना वक्त लगाते हैं तो रोज ही लगाते हैं, अब तो हफ्ते में कहीं एक क्लास मुश्किल से करते हैं, रमजान में रोज ही करते, खाने भी पक रहे, इतवार को भी करते खाने भी पक रहे, दौरे कुरान में दौरे कुरान कराने वाले को 2.5 घंटे पढ़ाना है और 5 घंटे तैयारी करनी, या मैं गलत कह रही हूं? कम से कम 4 घंटे तो तैयारी करनी है, बेहतरीन से बेहतरीन हाफ़िज़ा, बेहतरीन से बेहतरीन सब कुछ, 3 घंटे तैयारी करनी और 2 घंटे जाके पढ़ा के आना, 5 आवर्स a day रेगुलरली पूरे महीना करते हैं, और यहाँ निसाब वाले ये तो 40 दिन करते हैं, चिल्ला काटते हैं पूरा, और 27वें दिन हाँ क्या करें, आप कहाँ पहुंच गई, हम कहाँ हैं, हम तो पीछे रह गए, आप आगे निकल गई। हाँ, ये सारों के दरमियान ग्रुपों में यही टेंशन हो रही होती है कि हम व्हाट्सएप का ग्रुप देखते हैं कि वो फलाने की क्या रिपोर्ट आई है, वो कौन सी सूरत तक पहुंची है, फिर मुझे सबके पैगाम आ रहे होते हैं, मैंने 10 दिन पहले शुरू किया, तुमने 5 दिन पहले किया, मैं तो आगे निकलूंगी, फिर सारों को टेंशन पहुंची होती। 40 दिन दौरा कुरान करते हैं और हर दिन 5 घंटे लगाते हैं, खाने पकते हैं, सफाइयां होती हैं, कपड़े धुलते हैं, कुछ रुकता है? मुझे बताए ना, क्यों नहीं रुकता? जब हम अल्लाह की खातिर इन तंसुरुल्लाह होता है कि नहीं होता, तो बस कोई इतनी अब बिचारियां नहीं बनेगी कि मैं मजलूम, जाग जाग के कुरान क्लास, और जागेंगी तो इंशाल्लाह कब्र में नींदें भी जरूर मिलेंगी इंशाल्लाह। सही है जनाब, अब बताएं कुछ और बताओ। चले 2-3 बातें अभी वो स्लाइड्स बनी हुई इसलिए कर ले। हक गोई, अल्लाह सच्चा, अल्लाह से सच्ची बात किसकी? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अभी आज आपने मिसाल सुनी, असादिक अलमीन नबियों की सिर्फ काना नबीन सदीका, महबूब सदीका, महबूब मर्द सदीक अकबर, सच्चाई के बगैर तो गुजारा नहीं, जन्नतियों की सिर्फ क्या है, वस्सादिकीना वस्सादिकात, सच क्या है, सच्चा दीन पूरी सच्चाई से पहुंचाएगा, दीन की अदाई और दीन की दाइया की अगली लाजिम सिफत है कि पूरी सच्चाई से सच्चा कलाम अल्लाह के बंदों तक पहुंचाएगा। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, वह मन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अल्लाह कज़िब, उसे जालिम कौन है जो अल्लाह पर झूठ बहतान करता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन कज़ब अलैया मुतअम्मिदन, जो दानिस्ता मुझ पे झूठ बोलेगा, लकद बवाउ मकदउ मिन नार, उसने अपना ठिकाना जहन्नुम में बना लिया। तो दीन की दावत देने वाले के लिए अगली सिफत, चले हम पिछली दोहरा लीजिए जल्दी से, फिर आगे 2-3 बता के बात खत्म करती हूँ। बताएं दोहराएं, पहली, बच्चों के हाफ से भी तेज हैं और उनको जरूरत भी ज्यादा है, बच्चियां इखलास, कुरान का इल्म, फहम, तफक्कुर, तदब्बुर, ताल्लुक बिल्ला, हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकाजे, एहसास से जिम्मेदारी, सौदे का यकीन और हिरस, वादे का
वादे का ईमान। हो गया यहां तक? कॉल और फेल का तजाद, आजी, तकबुर की नफी। चलें ठीक है। नज्म जब्त, डिसिप्लिन, वक्त की पाबंदी, नज्म जब्त। अरे लोगों को मुनज्जिम करना है, खुद मुनज्जिम नहीं होगा तो काम कैसे चलेगा? और अनऑर्गेनाइज्ड, केओटिक काम नहीं होगा। ये तो बड़ी तंजीम के साथ काम करोगे, मुनज्जिम होके, प्लान करके, ऑर्गेनाइज करके करोगे तो फिर कोई काम होगा। मुनज्जिम होना जरूरी है। और बेबाकी, बेबाकी से, बेखौफ होके, ना माशरे से, ना बरादरी से, ना किसी से। मोमिन की सिफत क्या है? वाला वाला यखाफुना लौमता लाए। ना बेटी की शादी के मौके पर खौफ है, ना बेटे की शादी के मौके पर खौफ है, ना माँ की वफात के ऊपर खौफ है, किसी मौके पर ये खौफ नहीं कि मेरी बरादरी क्या कहेगी, मेरी बेटी की सास क्या कहेगी। कहती रहे मेरी बेटी की सास क्या कहती है, नहीं देना मैंने जहेज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी जहेज के बगैर गुजरी दी। खैर, मैं अपनी बेटी की खुशी की जामिन नहीं हूं। बेबाकी अपनी बात में, अपने अमल में, अपने रवैये में। अरे उसकी सास ने जो कहना है ना, अगर उसकी किस्मत है तो वो कहती रहेगी, वो ले भी गई तो उस कहती रहेगी। अल्लाह कहने वालियां हमारे माथे ही ना लगे। और अल्लाह हमें वला ये खाफून अल्लाह मत अल्लाह बनाए। अच्छा जनाब, 17th जज्बा जो मैंने अभी देखा, एक तराना लगा, ए शहरे अमां के रहने वालों। और मैंने दर्द दिल का एक बहुत प्यारा सा मुजाहरा देखा। मेरे साथ बैठी हुई एक दर्द दिल वाली मेरी एक बहन कुछ देर तो सर नीचे करके बैठी रही और फिर अपनी सुर्ख आंखों को लेके इस कमरे से रुखसत हो गई। ये दर्द दिल। महफिल में कुछ लोग उस वक्त बातें करने में मसरूफ थे और वो दर्द दिल रखने वाली मेरी बहन को ये दुख था कि हम शहरे अमां में रहने वाले उनके दुखों को महसूस नहीं कर रहे हो। अल्लाह मेरी उस दर्द दिल वाली बहन की इस दर्द को कबूल भी करे और उसकी दर्दमंदाना दुआओं को भी उम्मत के हक में कबूल फरमाए। अल्लाह इस दर्द को उसके निजात का और उसके दर्जात की बुलंदी का जरिया भी बनाए। उसके दर्द ने मुझे भी रुला दिया। अल्लाह हमें आपस में भी ये बाहमी दर्द मुंतकिल करने की तौफीक अता फरमाए। तो दीन की दावत देने वाले के दिल में जब तक दर्द नहीं होता ना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या सुन्नत थी जिसका तस्करा फिर अल्लाह ने कह दिया। अल्लाह ने कह दिया यहां तक ना करें। ला अल्लाह का बाखे उन नफ्स के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो अपनी जान को गुला रहे, वो ईमान नहीं ला रहे और आप घुलते चले जा रहे। मैंने ये कुरान इसलिए तो नाजिली किया था कि आप अपने आप को मुशक्कत में डाल दें, अल्लाह ने फरमाया। तो ये दर्द दिल लोगों को दलदलों में पड़े हुए देख के, गहराइयों में पड़े हुए देख के, उम्मत को कटते पिसते जलते तड़पते हुए उन बच्चों को, निहत्ते बच्चों को देख के दर्द दिल से निकलना। अल्लाह दीन की दावत देने वाले को क्या कहता है? कैसी बात कहा करो? कुलू कौलम बलीगा। बलीगा का मतलब क्या है? बालगा का मतलब क्या होता है? पढ़ा पढ़ा के अरबी रह गए। बलीगा जो मुबालगे की हद तक करके जाके दिल के अंदर घुस जाती है। अल्लाह ने कहा ऐसी बातें कहा करो जो बलीगा की सिफत रखती हैं, लोगों के दिलों तक पहुंचती है। दिल तक कौन सी बात पहुंचती है? यहां से नोके जबान से निकलने वाली, दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। दर्द दिल देखा है जो कुछ मैंने, औरों को भी दिखला दे। इस भटके हुए सु आंखों को फिर सुए खरम ले चल। या रब, दिले मुस्लिम ये है वो तड़प, लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। ये है वो दर्द दिल। अगर दिल में ये तड़प नहीं है ना, और अगर दिल में ये तासीर नहीं है, तो दावत में तासीर नहीं आएगी। क्या मैं उम्मत के हाल, क्या मैं मुसलमानों के हाल, क्या मैं इन स्कूलों और कॉलेजों में बरकना बच्चियों को देख के तड़प उठती हूं? सिर्फ अपनी बेटी नहीं,
पे किसी स्कूल किसी कॉलेज की बच्ची को जुल्फे खोली बरहना हालत में देख के क्या मैं दुखती हूँ? ये किसी मुसलमान घर की बच्ची है क्या मेरे भी आंसू आते हैं? ये कलमा पड़ी हुई बच्ची है जो इस तरह फिर रही है? एक बच्चा जो साथ वाली गाड़ी में आके खड़ा होता है और ऊंचा सा डेक लगाया होता है, क्या मेरे दिल को तड़प आती कि किस तरह इसको रोकूं? जब मुझे पता चलता है कि आज के स्कूलों और कॉलेजों में कितनी माओं के बच्चे नशा कर रहे हैं, क्या मुझे जलती हूं? क्या मैं कुड़ती हूं? क्या मैं फलस्तीन के बच्चों को देख के सीरिया के बच्चों को रोती हूं? दर्द दिल नहीं होगा ना तो दावत नहीं होगी। ये आज जो माशरे का माशरा अपने घरों में बैठा हुआ है ना और दावत के लिए तड़प के निकल नहीं रहे ना, तो दर्द नहीं है। दिल की दर्द और तासीर एक दाई के लिए जरूरी है। और फिर जनाब एक आठवीं सिफत है मेहनत करना। मेहनत, चुस्ती, जाफिशानी, किससे बचना? वो तो नमाज भी जो सुस्ती से पढ़ता है वो कौन होता है? वैसा कामू इला सलाती कामू कुसाला। चलो जी, कलमा पढ़ते हो, नमाज सुस्ती से पढ़ते हो, कौन हो? अल्लाह ने कह दिया मुनाफिक है। तो लिहाजा कौन सी दुआ सिखाई है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल अज़्ज़ी वल कसली। और फिर गैर अहम को अहम पर गालिब रखना। और बस आखिरी सिफत पर बात करूंगी, दीन की दावत देने वाली के लिए आखिरी और लाजिम सिफत जिसके साथ मैं बात, पिछली याद है सबको? नहीं याद? चले, एक व्हाट्सएप का जो ग्रुप है। अच्छा, सब व्हाट्सएप के ग्रुप में है, बस फिर उसमें काम हो जाएगा। ये सारी जो 20 की 20 सिफात है ना दायात की, इंशाल्लाह लिखी हुई आपके पास आ जाएगी और याद दहानी हो जाएगी। ताकि अब आगे वीकेंड आ रहा है, सफा खोल लीजिएगा, पढ़ते जाइएगा, सुबह उठ के पढ़िएगा, कहीं रात की नींद खराब ना हो जाए। नहीं होगी? चलिए जी, अभी पढ़ लीजिएगा, फिर किसी एक वक्त में वक्त निकाल के फुर्सत से इन सिफात को पढ़िएगा, अपना मुहासबा कीजिएगा और अपनी खुद ही लेबलिंग करके अल्लाह से तरबियत और इस्लाह की। आखिरी सिर्फ इस्तकामत। अल्लाह को सबसे बेहतरीन अवल कौन सा पसंद है? अद्वामाहू, जिसमें क्या होता है? साल के साल दौरा कुरान करा लिया, बाकी साल छुट्टी, एक महीना तोड़ा, बाकी महीने साढ़े, पता है? वो बच्चियां आती हैं, क्या कर रहे हो उस्ताद? पिछले साल भी दौरे कुरान कराया था, 2 सालों से 3 सालों से लगातार दौरे कुरान, बाकी साल कुछ भी नहीं। ये क्या है? अल्लाह को कौन सा? अल्लाह को वो दौरे कुरान भी बहुत महबूब है, इसमें कोई शक की बात नहीं, वो नेकियों का मौसम बहार है, लेकिन अल्लाह को कौन सा अमल पसंद है? दवाम वाला अमल, इस्तकामत, साबित कदमी, इस्तकामत। दीन की दावत की क्लासेस की जब मैं बात करती हूँ तो मेरे पास जो उजरात पहुंचते हैं, छोटी उम्र से लेके बड़ी उम्र तक के उजरात बता रही हूँ आपको। बच्चियां कहती हैं, हाजी इंतजामिया मेरे पास वक्त कितना है, और मेरे इतने प्यारे और महबूब मेरे सामने बैठे हैं कि बस मेरा बात ही करते में दिल कर रहे हैं। नहीं, मुझे आपने टाइम कितना दिया हुआ ये तो बता। अच्छा जनाब, बस मेरे पास जो हजरात पॉइंट है, वो पहला, बच्चियां वो हमने कॉलेज ज्वाइन कर लिया, नंबर वन, आजकल हमारे इम्तिहान होने वाले हैं, नंबर टू, फिर उजर आता है मेरी ना शादी की डेट डिसाइड हो गई है, मुबारक हो बेटी, अल्लाह तुम बहुत खुश रखो सब कुछ, हंसे ना, मैं अभी आप पे भी आ रही हूँ, मेरी शादी की डेट डिसाइड हो गई है, आजकल मेरी शादी की तैयारियां हो रही है। अच्छा अगला, अभी तो मेरी शादी हुई है, फिर वो ना उस्ताद सा बेबी होने वाला है, बेबी हो गया, अब दो हो गए, अब नहीं आ सकते क्योंकि स्कूल बच्चे को वीकेंड ड्रॉप करना है, फिर आजकल मेरी बेटी की ना शादी होने वाली है, हाँ, अब बच्चियां हंस रही हैं,
हाँ, ये आप पे हंसे, आप इन पर हंसो। नहीं, मेरी बेटी की शादी होने वाली है, मेरी बेटी का बेबी होने वाला है। आजकल बेटी मेरे घर आई हुई है, ये तो चलता ही रहेगा। मेरे ससुराल, पहले सिर्फ मेरे ससुराल, अब मेरे बच्चों के भी ससुराल। पहले हमारे ससुराल, फिर हमारे समधी, और फिर अपना तबीयत कुछ ठीक नहीं रहती, कमजोर सी हो गई हूँ। मेरी सेहत के लिए दुआ करें, दुआ करें कि मैं फिर वैसी हो जाऊं और मैं आप सबके साथ वापस मिल जाऊं। दैट्स इट, खलास। 4 दिन की जिंदगी दो आरज़ू में कट गई, तो इंतजार में हम तो मौत के इंतजार में हैं। ये मसरूफियतें, अल्लाह हमें मसरूफ ही रखे, अल्लाह हमें फारिग ना रखे, खैरियत की मसरूफियतों में रखे। लेकिन मैं आपको बताऊं, ये खत्म नहीं होगी, ये चलती रहेगी, और इन्हीं के साथ कुछ ना कुछ करते रहना है। कुछ ना करें तो हफ्ते में एक क्लास, हफ्ते में एक क्लास घंटे की, ये कुछ भी नहीं है। हम बाजारों में भी जाते हैं, हम पार्लरों में भी जाते हैं, हम बुटीकों में भी जाते हैं। आज मुझे एक बहन ने कहा कि दुआ करें कि अगले साल इज्तिमा पे हमारे शोहर हमें आने की इजाजत दे दें। तो मैंने कहा, मैं इंशाल्लाह जरूर दुआ करूंगी कि जैसे आपके शोहर आपको पार्लरों पे, बुटीकों पे, कमेटी पार्टियों पे, मेके सहेलियों की गैदरिंग्स पे, जैसे आपके शोहर आपको आने की इजाजत देते हैं, वैसे आपके शोहर आपको यहाँ भी आने की इजाजत देते हैं। आमीन तो कह दे। चले, अल्लाह वो भी ना रोके, लेकिन ये तो मिल जाए। मैं कौन होती हूँ आपकी वो इजाजतें रोकने वाली। लेकिन ये कि हफ्ते में कम से कम एक क्लास, हफ्ते में कम से कम एक क्लास, इदारे के उस्ताद, इदारे के साथी आपकी उस एक क्लास में आपकी जितनी मदद कर सकते हैं, वो मदद करने को तैयार है। मतलब आज तो मैंने बैठ के, हमारी कुछ टीचर्स थी और आप सब इस बात के गवाह हैं कि मैंने कहा जिन्होंने नोट्स लिखे हुए ना तफसीरुल कुरान के, वो भी यहाँ पे लाके रख दो, ताकि अगर कोई बहन नहीं कर सकती, लेक्चर नहीं सुन सकती, तैयार नहीं। और बिलीव यू मी, ऐसे ही होता है। हमारी जो बहनें दरस के लिए, किसी शादी के लिए, किसी वफात के लिए, कभी सूबिया का लिखा हुआ, कभी शाही नस्मत का लिखा हुआ, कभी किसी का लिखा हुआ, इन लोगों ने लिखे हुए, सुने हुए, लिखे हुए, वो लेक्चर हाथ में दबाते, जाओ सही है लेक्चर पढ़ो लिखो, तो कैसे नहीं हो रहा है? जो लोग जा रहे, कैसे नहीं हो रहा? लेक्चर तैयार भी नहीं करना, कुछ भी नहीं करना, लिखा लिखाया हलवा मिल गया, पढ़ो, याद करो, जाके सुनाओ अल्लाह के बंदो। हफ्ते में एक क्लास। अब मुझे बताएं और वादा करें, करेंगी कि नहीं करेंगी? जो कुछ नहीं कर रही वो क्या करेगी हफ्ते में एक क्लास? हाँ जी, जो नहीं कर रही, मैंने अभी तक हाथ नहीं खड़े किए थे, अब करेंगे। जो अभी तक कोई क्लास नहीं कर रही वो क्या करेगी कम से कम एक क्लास? हाथ खड़े करें, करेंगे कि नहीं करेंगे? उमा जरा चौकस हो जाओ। अब इनकी रिपोर्ट तो मैं तुम, इधर क्या है, सारे सारे ओल्ड स्टूडेंट्स कहाँ है? अच्छा, ओल्ड स्टूडेंट्स खड़े हो जाएं, पुरानी हॉस्टलाइट्स हाथ नहीं खड़ा करती तो खुद खड़ी हो जाएं, खड़ी हो जाएं। मेरे पास हक और इख्तियार है आपके साथ थोड़ी सी सख्ती करने का, अल्हम्दुलिल्लाह दिया हुआ आपने मुझे इख्तियार। सुस्ती से ना खड़ी हो, जरा चाबुक दस्ती से खड़ी हो। अब ये ओल्ड स्टूडेंट्स जो ग्रेजुएट हुई हैं और जो क्लासेस नहीं करा रही, क्या सब वादा करती हैं करवाएंगी? बोले, क्या सब वादा करती हैं कि करवाएंगी? अरे बैत क्या होती है, आज ले रही हूं आपसे। सब वादा करके जा रही हैं, अल्लाह से भी है और आज मुझसे भी है, सब करेंगी? मुंह से बोले, इंशाल्लाह मैं सब करूंगी, मेरे पे सिर्फ इंशाल्लाह नहीं होगा, मुंह से बोले। नहीं, सिर्फ इंशाल्लाह पे बात नहीं चलेगी आज, ना ना, इंशाल्लाह तो मुसलमान बड़ी करते हैं। मेरे घर आएंगे? इंशाल्लाह जरूर आऊंगी, पता भी नहीं आप रहती कहाँ है। पूछो
पूरी मुंह के जुमले से बोले, बाकी जो कर रहे हैं वो चुप रहे हैं, उनसे आगे बात करती हूँ, जो अभी क्लासेस नहीं करवा रही, अपने मुंह के जुमले से बोले, मैं इंशाल्लाह यहां से वापस जाने के बाद क्लास करवाऊंगी, बोले अब बोले। अरे बोलो बच्चियों, देखा आपको इंशाल्लाह की तासीर खत्म हुई कि नहीं हुई? चलो बेटा बोलो। इंशाल्लाह जीती रहो, इंशाल्लाह। हाँ जी, पीछे वाली बच्चियां, आगे बुला के कहूं बोलने को या वहीं बोलोगे? दावत होगी, हफ्तावार क्लास होगी, शिबा अरीज तुबा सब। हाँ अल्लाह आप लोगों का मुहाफिज हो जाए, अल्लाह आपका निगरान हो जाए, अल्लाह आपके लिए आसानियां करे, और अल्लाह हम सब की दुआएं आपके हक में कबूल करे। जो एक करा रही हैं वो दो कराने का वादा करे। हाँ जी, जज़ाकअल्लाह सुबिया। जी जो एक करा रही हैं वो, जज़ाकअल्लाह लुबना, जो एक करा रही है, जज़ाकअल्लाह शमसा जी, जो एक करा रही है उसके लिए दो कोई मुश्किल नहीं है। हफ्ते की तैयारी हो गई, वही जो यहाँ सुनाया वो जाके आगे सुना देना है, आपको तो सिर्फ घंटा एक्स्ट्रा लगाना है। आप हम ही भरे, मिलने वाले मिल जाएंगे, वो फिर हुमा के जिम्मे है। हुमा तुम अरेंज करोगी सबकी, इनको ढूंढ के दोगी, वादा? चले जी, उसने भी वादा कर लिया। आज कॉलो करार का दिन है, आग भला गोरे हैं, 2 दिन के बाद कुछ ना कुछ वादे तो लेके जाए। बिनते इस्लाम, बैठ जाओ बेटा, अल्लाह तुम पर अपनी रहमतों के साए रखे। हमने अल्हम्दुलिल्लाह यूथ विंग की भी कोशिश शुरू की है, हमने बिनते इस्लाम को भी रिज्यूम करने का इंशाल्लाह वादा किया है, टीवी प्रोग्राम के लिए भी कुछ ना कुछ प्लानिंग की है, और इंशाल्लाह इनके हफ्तावार क्लास की भी प्लानिंग की है, और जो एक रोजा एक हफ्तावार क्लास कर रहे हैं इंशाल्लाह उनकी दो करने का भी वादा की। अल्लाह निसा की कोशिशों में बरकतें डाले, इनको कबूल करे, और हम सब के लिए जन्नत के महलात जन्नत में तामीर फरमा दे। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। आमीन सुम्मा आमीन। हाँ जी दुआ।